हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज बनाएंगे सर्दियों की स्पेशल डिश मसाला गुड़, जो कि आयरन, कैल्शियम, विटामिन से भरपूर होगी। सर्दी में हमें मसाला गुड़ ज़रूर खाना चाहिए। इसको रात में गुनगुने दूध के साथ लेने में खून की कमी, थकावट, कमज़ोरी, जोड़ों का दर्द, हड्डियों का दर्द और खांसी जुकाम से भी राहत मिलती है। तो इसको गुड़ को हमें सर्दियों में ज़रूर शामिल करना चाहिए। ये देखिए, काफ़ी टेस्टी लग रहा है। आपको तोड़ के भी दिखाते हैं। ये देखिए, बहुत सॉफ्ट और नरम बना है, बिल्कुल भी सूखा सूखा नहीं है। ये देखिए, तो वीडियो शुरू करते हैं। मसाला गुड़ बनाने के लिए हमने ले लिया है ये गुड़, करीब 400 ग्राम के करीब है। तो ये छोटे टुकड़ों में है, जिसके जो टुकड़े इसके बड़े हैं उसको काट के ऐसे छोटा कर लेंगे चाकू से, या आप कद्दूकस कर लें। इस तरीके से मुझे ज़्यादा पसंद है, आसानी से हो जाता है। तो सारे गुड़ को हम काट के इसी तरीके से छोटे टुकड़ों में तैयार कर लेंगे। ये देखिए, गुड़ को हमने छोटा छोटा कर लिया है। रख देते हैं इसको साइड में। ये हमने ले लिया है मूंगफली दाने। मूंगफली खाना तो सभी को बहुत पसंद होता है सर्दियों में। तो इन दानों को हमें है सेकना, छिलके हटाने के लिए। तो चलेंगे गैस की तरफ। ये हमने ले लिया है 150 के ग्राम नारियल, जिसको हमने कद्दूकस कर लिया है। आप चाकू से काट लें छोटा छोटा। तो इसको चलाते हुए सेक लेंगे, इसकी हल्की सी थोड़ा नमी ख़त्म होने तक या कलर चेंज होने तक। सूखा नारियल खाने से खून की कमी तो दूर होती ही है, आयरन भरपूर मात्रा में होता है, हीमोग्लोबिन भी सही रहता है इसे खाने से, सूखे नारियल से। तो ज़रूर हमें खाना चाहिए। प्रोटीन, विटामिन, कैल्शियम, मैग्नीशियम, अगर इसके फ़ायदे बताने की तो पूरा वीडियो ख़त्म हो जाएगा। सूखा नारियल बड़ा ही गुणकारी होता है। तो ये हमने सेक कर इसको तैयार कर लिया है, निकाल लेंगे। ये देखिए, ज़्यादा हमने इसका कलर डार्क नहीं किया है। तो किसी प्लेट में निकाल लेंगे, इसको ठंडा होने देंगे। ये हमने नारियल को प्लेट में निकाल लिया है। तो इसको मिक्सी में चला लेंगे पल्स मोड पे। दरदरा सा इसका पाउडर बना के तैयार कर लेंगे। फिर से हमने यही सेम पैन को चढ़ा दिया है। तो ये हमने मूंगफली के दाने लिए हैं, डाल लेते हैं। इसको भी चलाते हुए आंच को मीडियम रखेंगे। मूंगफली सीख के रेडी हो चुकी हैं। ये देखिए, इसका छिलका आसानी से निकल रहा है। दूसरी दिखाते हैं। तो इनको ठंडा हो जाने के बाद इनका भी दरदरा पाउडर बनाना है, छिलका निकाल देंगे इसका। मूंगफली किसको खाना पसंद है सर्दियों में? धनिए की चटनी के साथ। तो इसको ठंडा हो जाने देंगे। दानों को हमने ठंडा होने छोड़ दिया है। ये ले लिया हमने सफ़ेद तिल, इनको भी सेक लेंगे। ये ले ली है सौंफ, 2 चम्मच के करीब। सौंफ का अगर टेस्ट पसंद नहीं है तो इसको हटा दें पूरी तरीके से। तिल को तो हमें खाना ही चाहिए सर्दियों में, इसके भी अनेकों फ़ायदे हैं। तो थोड़ा सा 1 मिनट के लिए सेक लेंगे। आँच को लो
कर देंगे। लो फ्लेम पर इसको सेक लेंगे। सारे तेल सॉफ्ट को हमने सेक लिया है, तो इसको भी निकाल लेंगे। ये देखिए हल्का सा गुलाबी हो गया है, तो इसको अलग प्लेट में निकाल लेते हैं। पैन को हमने फिर से चढ़ा दिया है। डालेंगे 1 चम्मच के करीब घी। घी में ही बनाइए, तेल मत डालिए, तेल से टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। तो घी मेल्ट हो चुका है, फैला लेंगे। डालेंगे गुड़ को। आँच को लो पे ही रखेंगे, लो फ्लेम पर। गुड़ को मेल्ट कर लेंगे, हमें पानी बिल्कुल नहीं डालना है। चलाते हुए जल्दी से मेल्ट हो जाएगा, इसीलिए हमने छोटे छोटे टुकड़े किए हैं। गुड़ मेल्ट होना स्टार्ट हो गया है, ये देखिए। तो इसको हिलाते रहेंगे बराबर। ज़्यादा देर तक हमें गुड़ को नहीं पकाना है, नहीं तो हमारा मसाला गुड़ ना ख़राब हो जाएगा, हार्ड सा, अच्छा नहीं लगेगा बिल्कुल भी खाने में। तो सारे गुड़ को इसी तरीके से चलाते हुए मेल्ट कर लेंगे। गुड़ अच्छे से मेल्ट हो गया है, ये देखिए। छोटे छोटे से चंक्स गुड़ के बचे हैं, वो भी कुछ सेकंड में मेल्ट हो जाएंगे। तो चलाते रहेंगे गुड़ को बराबर। आपके साइड अगर वो पेड़े वाला गुड़ मिलता है तो वो ले लीजिए। हमारे इधर ये डार्क कलर का मिलता है, ये देखिए। चलाते रहेंगे इसको बराबर। गुड़ हमारा मसाला गुड़ बनाने के लिए बिल्कुल तैयार है, ये देखिए। हमने गैस को बंद कर दिया है। अब डालेंगे मूंगफली का दरदरा सा पाउडर। थोड़ा पाउडर हम बचा लेंगे गार्निश के लिए। मिला देंगे इसको अच्छे से। साथ में हम ये डाल लेंगे नारियल गोले को, इसको भी कर देंगे अच्छे से मिक्स। अच्छे से ये देखिए मिक्स हो गया है। तो अब डालेंगे 2 चम्मच के करीब सौंठ का पाउडर। ये तिल डालेंगे जो सेक के रखे थे। ये हमने 10 काली मिर्च को कूट के ले लिया है, ये गले के लिए बहुत फायदेमंद रहती हैं। 1 चम्मच के करीब डालेंगे इलायची पाउडर, छोटी इलायची का। सारी चीज़ों को अच्छे से कर देंगे मिक्स। अगर इसमें जो चीज़ आपको पसंद नहीं है तो वो हटा दें। ड्राई फ्रूट अपनी पसंद का डाल लें इसमें। तो सारी चीज़ों को ऐसे दबाते हुए अच्छे से कर देंगे मिक्स। गरम गरम पैन में अच्छे से ये मिक्स हो जाता है, ये देखिए। ये मिक्स हो गया है अच्छे से। तो डालेंगे इसको प्लेट में किसी। ये हमने थाली ले ली है, इस पर घी ग्रीस कर लेंगे अच्छे से हाथ से। आपके पास अगर ब्रश है ब्रश से लगा लें सारे साइडों में। ऐसे ऐसे बराबर कर देंगे। अगर चिपक रहा है तो चम्मच में घी लगा लें, बराबर कर दें एक साथ। इसको हमने एक जैसा कर लिया है। ऊपर से डालेंगे हल्का सा घी, इसकी साइन मेंटेन रखने के लिए। दबा देंगे इसे। ये हम वही दरदरा सा पाउडर ले लेंगे मूंगफली का, ऊपर से अच्छा दिखने के लिए ऐसे दबा देंगे चम्मच से, ताकि इसका लुक परफेक्ट एकदम अच्छा सा आए। ये देखिए अच्छे तरीके से ये सेट हो चुका है। इसको मैंने यूकल कर लिया है बराबर। तो अब लगा देंगे कट इसी टाइम पे।
जैसा भी आप रखना चाहते हैं इसका शेप। सारे मसाला गुड़ में हमने कट लगा लिया है। इसको ठंडा हो जाने देंगे, फिर इसके पीसेस निकालेंगे। आधे घंटे तक इसको रखा रहने देंगे। मसाला गुड़ ठंडा हो चुका है अच्छे से, तो उसी कट पे हम दोबारा से कट लगा लेंगे और निकाल लेंगे इसको। ये देखिए अच्छे से पीसेस ठंडे होने के बाद निकल आते हैं। तोड़ के दिखाते हैं, देखिए कितना बढ़िया लग रहा है ना, मज़ेदार सा। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताया कीजिए। बहुत बढ़िया तरीके से बन के तैयार है। तो प्लेटिंग कर लेते हैं इसकी। देखिए कितना मज़ेदार सा बना है मसाला गुड़। सर्दियों में हमें ज़रूर खाना चाहिए, शरीर की सारी कमियों को दूर करता है। ये देखिए, और फटाफट से बन के तैयार भी हो जाता है। शरीर के लिए फ़ायदेमंद चीज़ हमें ज़रूर बनानी चाहिए ठंडियों में। गुड़ तो हमें वैसे भी खाना चाहिए। ये देखिए, ये देखिए सारे मसाला गुड़ को हमने सजा लिया है, खाने के लिए बिल्कुल तैयार है। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर आप लोग बताइए। बाय।